गाइस वेलकम बैक टू आवर चैनल। और आज हम अपने चैनल पे करने वाले हैं अनबॉक्सिंग MI Redmi 4 की। और ये रहा उसका पार्सल, ये 16GB का और मैंने mi.com से यूज ऑर्डर किया है। इसकी कॉस्ट है 7000 रुपीज। जल्दी से इसे अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं बॉक्स में क्या क्या मिलता है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। ये रहा बुक पार्सल और ये ऑफिशियल पैकिंग है MI की। तो इसे अनबॉक्स करते हैं जल्दी से। और इसके अंदर मिलता है हमें पॉलीथीन में लिखता तो गाइज यहाँ फ्रंट पैनल में हमें लिखा हुआ दिखता है इंडियाज नंबर 1 स्मार्टफोन ब्रांड MI। और यहाँ पे Redmi 4 पावर इन योर हैंड। और इस तरफ हल्का हल्का Redmi 4 और इस तरफ ही Redmi 4 और यहाँ mi.com। और ये पॉलीथीन से सील्ड है। और इस तरफ इसकी स्पेसिफिकेशन है। तो हमें यहाँ मिलता है 4100 mAh की बैटरी और स्नैपड्रैगन का 435 ऑक्टा कोर प्रोसेसर, 13 मेगापिक्सल का कैमरा, फिंगरप्रिंट सेंसर जो कि अल्ट्रा फास्ट 0.3 सेकंड लेगा अनलॉकिंग के लिए, और ड्यूल सिम की स्पॉट, और 12.6 सेंटीमीटर की HD डिस्प्ले, 720 पिक्सल वाला डिस्प्ले, 5 मेगापिक्सल का होगा यहाँ फ्रंट कैमरा विद सम ब्यूटी मोड्स, और फिंगरप्रिंट सेंसर, कस्टम MI UI आपको इसके साथ मिलेगा। यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है मेड इन इंडिया। तो अब इस फोन की कोटिंग को हम हटाते हैं। ये पॉलीथीन कोटिंग इसके साथ मिलती है और इस पॉलीथीन की कोटिंग को अब कर रहे हैं हम रिमूव। अब इसकी पॉलीथीन कोटिंग हट गई और यहाँ पे फिर से एक तरफ ये सील लगी हुई है mi.com की और एक तरफ ये, और यहाँ साफ साफ लिखा ही गया है डू नॉट एक्सेप्ट इफ सील इज ब्रोकन। तो आपको ये एक्सेप्ट नहीं करना है अगर सील यहाँ की टूटी हुई है। तो हम इसे अब कर देते हैं कट। अब ये फ़ोन होने जा रहा है अनबॉक्स। और पीछे की तरफ हमें मिलता है यहाँ पे एक फिंगरप्रिंट सेंसर और यहाँ पे 13 मेगापिक्सल का कैमरा और ये सिंगल टोन LED फ्लैश और यहाँ पे मेटल बॉडी डिज़ाइन। तो गाइस नीचे की तरफ हमें मिलता है एक मिनी USB का स्लॉट और स्पीकर ग्रिल्स। एक स्पीकर की ग्रिल है और दूसरी जो है ये माइक की ग्रिल है। और इस तरफ हमें दिखता है एक सिम ट्रे। ऊपर की तरफ हमें देखने को मिलता है 3.5 mm का ऑडियो जैक, एक सेकेंडरी माइक, IR ब्लास्टर को वॉल्यूम अप के और डाउन के बटन, और यहाँ पे एक मिलता है आपको पावर की का बटन, और आगे की तरफ आपको मिलता है यहाँ पे एयर पीस और ये 5 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। यहाँ पे हमें MI का लोगो और मेड इन इंडिया वगैरह जो कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है बैटरी डिस्पोजल वगैरह के बारे में। तो गाइज यहाँ पे जो आपको सिम स्लॉट मिलता है वो ये रहा, और ये एक हाइब्रिड सिम स्लॉट है। मतलब इस फोन 16GB वेरिएंट लेते हो तो आपको मेमोरी का पंगा पड़ सकता है। अगर आप सेकंड सिम भी यूज़ करना चाहते हो तो फ़ोन को रख देते हैं साइड में ऑन करके। और अब चलते हैं बॉक्स की तरफ। और यहाँ पे बॉक्स पे मिलती है, यहाँ पे हमें मिलता है सब कुछ पेपर वर्क, और ये भी पेपर वर्क ही है जिसमें ये सब लिखा हुआ है। और यहाँ पे मिलता है हमें एक चार्जर जो काफ़ी बड़ा है दिखने में। तो और इसकी रेटिंग मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ। इसकी रेटिंग है 5 वोट और 2 एम्पेयर, मेड इन इंडिया, मतलब एक नॉर्मल चार्जर है। और एक मिलती है USB टू माइक्रो USB वाली केबल, और ये रही सिम इजेक्टिंग पिन, और बस ये सब भी डिब्बा खाली है। तो ये सब मिलता है सिर्फ फ़ोन। और यहाँ पे मैंने फ़ोन को कर दिया है बूट और ये फ़ोन हो चुका है सेट। अब यहाँ पे मैं कर सकता हूँ कोई भी थीम अप्लाई MI UI की। तो ये थीम मैंने कर दी अप्लाई, और ये अप्लाई होने के लिए थोड़ा टाइम लगाएगी। और यहाँ पे सेटअप हो चुका है पूरा का पूरा कंप्लीट। तो ये फ़ोन हो चुका है पूरा बूट। और अब इसकी स्पेसिफिकेशन जो हम देख लेते हैं। यहाँ सीधा अबाउट फ़ोन में जाते हैं और यहाँ पे हमें, अरे इसकी थोड़ी ब्राइटनेस ज़्यादा कर लें। और यहाँ पे हमें मिलता है 6.0 जो कि है मार्शमेलो। ये रहा मार्शमेलो। और
इंटू और CPU ओक्टा कोर मैक्स 1.40 गीगाहर्ट्ज़ पे जो चलता है, और रैम 2 GB और इंटरनल स्टोरेज 9.13 GB 16 GB से जो हमारे यूज़ करने के लिए अवेलेबल है। और सिक्योरिटी पैच इसमें यहाँ दिख नहीं रहा, बस यही सब है इस फ़ोन का। तो अब जल्दी से हम देखते हैं MIUI ग्लोबल 8। यहाँ पे इसका फ्रंट कैमरा, ये रहा फ्रंट कैमरा। तो फ्रंट कैमरा इतना भी बुरा नहीं है, अच्छा दिख रहा है मेरे को। तो गाइज मैं आपको कुछ पिक्चर्स दिखा देता हूँ जो उससे मैं आप क्लिक करता हूँ। Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. सो गाइस ये है इस 5 मेगापिक्सल जो कि फ्रंट कैमरा है, उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग आप देख लीजिए खुद, इसकी वॉइस क्लैरिटी और जो माइक है कैसे वर्क कर रहा है। और आपको मैं भी दिखाता हूँ जो उसका प्राइमरी कैमरा है वो कैसे वर्क करता है। तो 1 2 3 ये रही प्राइमरी कैमरा की वीडियो रिकॉर्डिंग, और इसकी जूमिंग इनटू 8 है, तो काफ़ी ज़्यादा जूमिंग है। देख लीजिए कितनी ज़्यादा जूमिंग हो रही है इस पे। तो गाइस फुल रिव्यू हो चुका है इसके कैमरा के बारे में, और स्पीकर्स की क्लैरिटी चेक करना चाहते हैं तो अभी मैं शिट ऐड आ गई। मेरे ख्याल से तो वॉइस थोड़ी लाउड, काफ़ी लाउड है। बस मैंने सब कुछ बता दिया आपको MI के Redmi 4 के बारे में, और इसके बारे में जो आपको बॉक्स के अंदर मिलता है। इसकी कैमरा परफॉर्मेंस थोड़ी एवरेज, ये ज़्यादा अच्छी है नहीं। तो गाइस ये सब भी था इस फ़ोन के बारे में, और होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। थैंक यू गाइस, हैव अ गुड डे, बाय बाय, टाटा, टेक केयर।